हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड मेडिसिन टॉक पर। मैं हंसिका और आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ डीकोल टोटल टैबलेट के बारे में। हम जानेंगे कि डीकोल टोटल टैबलेट क्यों इस्तेमाल की जाती है, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके प्राइस, पैकिंग, डोज, कंपोजिशंस और साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में भी हम बात करेंगे। दोस्तों, डीकोल टोटल टैबलेट का यूज़ जनरल कोल्ड के लक्षणों को दूर करने के लिए किया जाता है। बुखार, सिरदर्द, खांसी, जुखाम, बहती नाक, गले में खराश आदि जैसे लक्षणों में डीकोल टोटल का यूज़ किया जाता है। बात करें इसके पैकिंग और प्राइस के बारे में तो कुछ इस तरह की पैकिंग में ये आता है, जिसमें 6 टैबलेट की पैकिंग वाली 4 स्ट्रिप होती हैं, जिसका टोटल मार्केट प्राइस इस समय 93 रुपये 48 पैसे है। रैकेट बैंकिसेर हेल्थ केयर इंडिया प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा इसको बनाया गया है। बात करें इसके केमिकल कंपोजिशंस की तो इसमें पैरासीटामोल, कैफीन और फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है। अब बात करते हैं डीकोल टोटल टैबलेट के फ़ायदों के बारे में। तो इसमें मौजूद पैरासीटामोल दर्द बुखार से राहत दिलाता है। ये सिरदर्द, बुखार, जुखाम आदि में राहत दिलाता है। डीकोल टोटल टैबलेट में मौजूद कैफीन भी दर्द निवारक का काम करता है। कैफीन एक साइकोएक्टिव केमिकल है जो सीधा दिमाग को टारगेट करके मूड और बिहेव पर इफ़ेक्ट करता है। इसे लेने से शरीर को राहत का अनुभव होता है। इससे मानसिक और शारीरिक थकान भी दूर होती है। डीकोल टोटल में मौजूद फिनाइलएफ्रिन एक डीकंजेस्टेंट का काम करता है। ये शरीर में बुखार के लक्षणों, साइनस, बंद नाक, कॉमन कोल्ड व अन्य एलर्जिक लक्षणों को ठीक करने में मदद करता है। तो ये तो थे डीकोल टोटल के यूजेस। अब जानते हैं इसकी डोज के बारे में। नॉर्मली डीकोल टोटल टैबलेट की एक टैबलेट दिन में 2 या 3 बार एडल्ट पर्सन को दी जाती है। अलग अलग लोगों में सिम्टम्स व एज के अनुसार डोज दी जाती है, इसीलिए डीकोल टोटल टैबलेट का इस्तेमाल अपने डॉक्टर के परामर्श के बाद ही करें, क्योंकि इसकी ओवरडोज होने से शरीर में हार्मफुल लक्षण भी आ सकते हैं। डीकोल टोटल टैबलेट को पानी के साथ लिया जाता है। इसका इस्तेमाल खाना खाने के बाद ही किया जाता है, खाली पेट नहीं। बच्चों में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। 12 साल से कम उम्र के बच्चों में कोई भी दवा बिना डॉक्टर की एडवाइस के ना दें। बात करें डीकोल टोटल टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में तो कभी कभी इसके सेवन से शरीर में जी मिचलाना, बेचैनी होना, पेट में दर्द होना, लूज मोशन, नोजिया, वॉमिटिंग, हेडेक होना जैसी समस्या दिखाई जा सकती है। यदि आपको इस दवाई को लेने के बाद कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स दिखाई देते हैं तो तुरंत दवा लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर को दिखाएं। प्रेगनेंसी में या ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान डीकोल टोटल टैबलेट का इस्तेमाल बिना डॉक्टर से पूछे ना करें। तो दोस्तों, ये तो थी छोटी सी जानकारी डीकोल टोटल टैबलेट के बारे में। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। फिर मिलते हैं न्यू जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।